अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सब दोस्तों का, बहनों का और भाइयों का। उम्मीद है कि सब मेरे दोस्त, बहन और भाई बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम जिस मेडिसन के बारे में उसका एनालिसिस करेंगे, उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे, उसका नाम है एरिनेक। एरिनेक बेसिकली एक ऐसी मेडिसन है जो फ्लू में, फीवर में और नेज़ल कंजेशन यानी कि जो नाक वाला बंद हो, साइनोसाइटिस यानी कि ज़ुकाम का बंद हो जाना, सर में दर्द होना और हेडेक वाला में इस्तेमाल होती है। एरिनेक बेसिकली एबट फार्मास्यूटिकल की बहुत पुरानी मेडिसन है और ये टैबलेट फॉर्म में अवेलेबल है मार्केट में। इसमें एक एरिनेक में प्लेन मेडिसन आती है और एक एरिनेक फोर्ट और बच्चों के लिए एरिनेक सिरप। अब एरिनेक का सबसे पहले मालूम करते हैं कि फार्मूला क्या है। ये आइबुप्रोफेन है और सोडाफेट्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड है। अब ये किन अलामात में इस्तेमाल होती है, ख़ासकर फ्लू के साथ हल्का फुल्का बुखार हो और अगर साथ नाक बंद हो या नेज़ल कंजेशन हो, साइनोसाइटिस उसके मरीज़ों में और हेडेक और सर के दर्द में, या जिसका बहुत ज़्यादा नाक वाला बह रहा हो, आँखों से पानी बह रहा हो, वहाँ ये इस्तेमाल हो सकती है। एरिनेक सिरप फॉर्म में अवेलेबल है जो कि बच्चों के लिए इस्तेमाल होती है। अब हम एरिनेक की पैकिंग बताते हैं कि एरिनेक जो सिंपल प्लेन है ये 100 की पैकिंग में अवेलेबल है और एरिनेक फोर्ट भी 100 टैबलेट्स की पैकिंग में अवेलेबल है। पाकिस्तान में ये ड्रग फ्रीली अवेलेबल है और मार्केट में हर जगह आसानी के साथ दस्तयाब है। प्रेगनेंसी में, हार्ट के पेशेंट और गुर्दों के पेशेंट ये मेडिसिन बिल्कुल इस्तेमाल ना करें या डॉक्टर की एडवाइस के तहत ही मेडिसिन इस्तेमाल की जाए। अब हम उसकी डोजेस की तरफ आते हैं। तो एरिनेक आम तौर पर जो प्लेन वाली है सुबह दोपहर शाम, और जो एरिनेक फोर्ट है वो सुबह शाम या सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल की जाती है। हमेशा की तरह ख़ास बात कि तमाम अदवायात बच्चों की पहुंच से दूर रखें और तमाम अदवायात किसी मुस्तनद डॉक्टर के तजवीज़ के बाद इस्तेमाल करें। हमारा मकसद इस चैनल के थ्रू आप लोगों को दवाइयों की बुनियादी सहूलियात बयान करना है। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।